अरे जब तक सो रहा है इसके गद्दे की जल्दी से हवा निकाल देती हूँ, इसको पता भी नहीं चलेगा। ओए तूने मेरे गद्दे की क्यों हवा निकाल दी? अरे नहीं मैंने गद्दे की हवा नहीं निकाली। अरे तू झूठ बोल रही है, मैं कैसे नहीं निकाली, मैंने देखा तुझे गद्दे की हवा निकालती। अरे तो क्या करती, तू सो रहा है और उठ भी नहीं रहा है, मुझे यहाँ से सोना नहीं देना है, चल यहाँ से उठ जल्दी से। अरे तो गद्दे की हवा क्या निकालने की जरूरत थी, मुझे बता देती तो मैं गद्दे को लेकर कहीं और जाता सोने। तूने मेरे गद्दे की हवा निकाल दी, मेरी नींद ही बेकार कर दी। अब मैं इसको जल्दी से बंद कर लेता हूँ और फिर लेकर जाता हूँ इसको घर। वो घर लेकर जाएगा इसको गद्दे को? हाँ घर तो लेकर जाऊंगा ही, तूने मेरे गद्दे की हवा ही निकाल दी। अरे यार इसको ऐसा मत करना यार, घर लेकर मत जा। अरे नहीं मुझे जाना है। अच्छा ठीक है कोई बात नहीं, लोगों को जल्दी वीडियो को लाइक करें।